अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम फिर हाजिर हैं आपके लिए एक और रेसिपी के साथ। आज जो हम रेसिपी बनाने जा रहे हैं वो है चरगा। चिकन का चरगा बनाएंगे हम, तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। तो चलिए हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। चरगा बनाने के लिए हम सबसे पहले मसाला तैयार करेंगे, और मसाले में सबसे पहले जो हमने लिया है, सबसे पहले हमने ज़ीरा लिया है। ये सफ़ेद मिर्च डालेंगे हम इसमें। ये जो हम सामान तैयार करें, ये 2 चरगों का सामान तैयार कर रहे हैं, तो अगर आपने एक तैयार करना है तो आप उस हिसाब से तैयार कर लीजिएगा। चाट मसाला लेंगे हम, किसी भी अच्छे ब्रांड का आप यूज़ कर सकते हैं। काली मिर्ची डालेंगे अब हम इसमें पिसी हुई। गरम मसाला लेंगे अब हम, पिसा हुआ गरम मसाला। अब हम इसमें भुना हुआ जीरा डालेंगे। उसके बाद अब हम इसमें लाल मिर्च लेंगे। लाल मिर्च के बाद अब हम इसमें खुश्क धनिया लेंगे। उसके बाद अब हम इसमें नमक लेंगे। नमक आपने हस्बे ज़रूरत ही लेना है। अब हम इसमें फूड कलर ऐड करेंगे। फूड कलर आप जर्दे वाला जो फूड कलर होता है वो लिया हमने इसमें। किसी भी शब्द मिर्च डालेंगे हम इसमें। अब मिर्चों के बाद अब हम इसमें कॉर्नफ्लोर डालेंगे। कॉर्नफ्लोर के बाद अब हम इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अब हम इसमें एक छोटी प्याली सिरके की डालेंगे, और उसके बाद अब हम इसमें लेमन जूस डालेंगे, और इसे अब हम अच्छी तरह मिक्स करेंगे। 2 अंडे भी लेंगे अब इसमें। 2 अंडे डालेंगे और इसे अब हम अच्छी तरह मिक्स करेंगे। यही तमाम चीज़ें चाहिए थी हमें मसाला तैयार करने के लिए। और आपने मुर्गी को मसाला लगाने से पहले तकरीबन आधा घंटा सिरके और पानी में डुबो के रखना है मुर्गी को। मसाला अच्छी तरह तैयार करेंगे हम, और उसके बाद हम मुर्गियों पे मसाला लगाएंगे। मैंने आपको पहले ही बताया कि हम 2 चरगों का सामान मसाला जो है वो हमने तैयार किया है। तो अगर आप 2 या 2 से ज़्यादा लेना चाहते हैं या एक लेना चाहते हैं तो आप उसी हिसाब से ले सकते हैं। मसाला लगाने से पहले आपने मुर्गियों को अच्छी तरह कट लगा लेना है। उसके बाद आपने अच्छी तरह मसाला लगाना है, मुर्गी के अंदर तक मसाला लगाना है आपने। आपने देख लिया कि कैसे हमने मसाला लगाया है। इसी तरह आपने पूरी मुर्गी को अच्छी तरह मसाला लगा लेना है, और उसके बाद हम इसे मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। तकरीबन 3 से 4 घंटे आप लाजमी मैरिनेट किया कीजिए।
ये 2 मुर्गियाँ जो हैं उनको मसाला लग चुका है और अब हम इन्हें स्टीम करेंगे और उसके बाद आगे बताएंगे कि आपने क्या करना है। स्टीम करने से पहले आपने इसी तरह, जैसा कि आपको वीडियो में शो हो रहा है, इसी तरह आपने एक धागा लेना है और बांध लेना है। तो उसके बाद इसे आपने स्टीम करना है। अच्छी तरह आपने बांधना है कि धागा खुल ना जाए। धागा बांधने के बाद अब हम इसे पतीले में रखेंगे। आप देखते हैं कि एक चौकड़ी हमने रख दी है पहले ही और उसमें गर्म पानी भी है। अब हम पतीले को ढक्कन से बंद करेंगे और इसे तकरीबन आधा घंटा आपने स्टीम करना है कि गोश्त या चिकन का अच्छी तरह गल जाए और उसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे। स्टीम करने के बाद अब हम इसे फ्राई करेंगे। रेसिपी हमारी तैयार हो चुकी है। उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो को लाजमी शेयर करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो हमारी लाजमी शेयर करते रहें। हमारा चैनल लाजमी सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह हम मज़ीद आपके लिए ऐसी अच्छी वीडियोस लाते रहेंगे। तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।